Good afternoon, friend. I hope you all are well. I am also well here. Self introduction, short self introduction में देता हूँ. Myself Nitin Pathak. I am a graduate in pharmacy 2015 from Uttarakhand Technical University. After that, I am currently working in pharmaceutical sector, different department like production, manufacturing, packing, sales and marketing, also in dispensing. तो फ्रेंड्स यूट्यूब में आने का मेरा यही उद्देश्य है कि लोगों को फार्मेसी के बारे में, मेडिसिन के बारे में बताया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा बताया जाए, क्वालिटी मेडिसिन के बारे में बताया जाए एंड जो भी अभी करंटली न्यूज़ चल रही है, फार्मेसी अपडेट जो चल रहे हैं, वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा धीरे धीरे. और कोई भी आपके सवाल है फार्मेसी से रिलेटेड, वेटनरी साइंस से रिलेटेड, एलोपैथी से रिलेटेड, मैं आपको पहले ही बताता हूँ कि मैं एलोपैथी, आयुर्वेदिक एंड वेटनरी साइंस में मैंने 7 ईयर कंटिन्यूसली डिफरेंट टाइप में काम किया हुआ है. तो मैं इन तीनों की नॉलेज रखता हूँ और बाकी जो नहीं होगी तो मैं इधर उधर से लेके कलेक्ट करके आप लोगों को बताऊँगा. तो मेरा यूट्यूब में आने का यही उद्देश्य है कि लोगों को क्वालिटी मेडिसिन एंड नॉलेज ऑफ क्वालिटी मेडिसिन प्रोवाइड कराई जाए. तो फ्रेंड्स, जैसा आजकल आप देख रहे हैं कि कफ़ एंड कोल्ड का सीज़न चल रहा है, समर सीज़न है, कफ़ एंड कोल्ड का सीज़न है. तो सामान्यतया लोगों को कफ़ एंड कोल्ड की समस्या हो जाती है, जिसमें सिम्टम्स ये रहते हैं कि बंद नाक, गला, जुकाम, बार बार नेजल डिस्चार्ज होना, वाइटरी आइज रहती हैं, गले में खराश रहना. तो एक टैबलेट मैं आपको बताता हूँ, सुडीन कोल्ड नाम से टैबलेट आती है, जो कंटेन करती है फेनाइलेफ्रिन 5 mg, डाइफेनाइड्रामिन 25 mg, पैरासीटामोल 500 mg, कैफीन 30 mg. तो फेनाइलेफ्रिन 5 mg क्या करता है, ये एक नेजल डिकंजेस्टेंट की तरह वर्क करता है, बंद नाक को खोलने का काम करता है और ईजिली आप ब्रीथ कर सकते हैं. आफ्टर दैट डाइफेनाइड्रामिन क्या काम करता है, डाइफेनाइड्रामिन एज ए एंटी स्टामिनी, एज ए एंटी एलर्जिक की तरह वर्क करता है, जो इची आइज एंड रनी नोज को बंद कर देगा और रिलीफ देगा आपको रनी नोज एंड इची आइज से. आफ्टर दैट कैफीन, पैरासीटामोल एनाल्जेसिक एंटीबायोटिक की तरह कम करेगा बुखार को एंड दर्द को कम करेगा. एंड कैफीन इंक्रीजेज दी अलर्टनेस, इम्प्रूव परफॉर्मेंस एंड आपका अनइजीनेस. 1 TDS की डोज में आप सुबह शाम दिन में खाना खाने के बाद एक एक गोली ले सकते हैं और 3 दिन तक आप लेंगे तो आप रिलीफ आपको मिल जाएगा. बच्चों में, खासकर बच्चों में आप क्या करिए, 18 साल से जो कम के बच्चे हैं उनमें 1 BD की डोज दे सकते हैं. इसी का सिरप छोटे बच्चों के लिए आता है, तो आप सिरप भी दे सकते हैं. तो फ्रेंड्स, ऐसे ही आप लोगों का सपोर्ट चाहिए और जो भी आपके सवाल हैं किसी भी मेडिसिन से रिलेटेड, तो वो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं. तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में. थैंक यू.